software in your device. Again, just read more. Tell us, how many of your practice do? A lot of people. Okay. So what are some of your? Yes, there are asked me 8 hours. Ashtang Yoga. There are 8 parts of yoga, or 8 pillars you can call, or 8 steps. Yam, Niyam, Asana. That's the third one. Whenever we have pranayama and in the higher stage, there are some meditation techniques. We forget very easily, we don't know only the remaining 5. Yam, again, Yams are 5. Ahimsa, Satyaste, Brahmacharya, Aparigraha. Niyam, Swach, Santosh, Tato, Sadhya, Isha, Pranidha. Then asanas. How many asanas are there? It is said there are 84 lakh asanas, jitni yoni, jitni species of asanas hai. But our sages have just filtered them down to 84 postures. Out of which 84 postures, 56 are cultural in nature. And remaining 28 are reserved for meditation only. Out of the 28, only 4 are commonly known outside, which are equally applicable to the grihastha or householder or the sannyasi or the renounce. Remaining 24, out of which again 4 are some people know, remaining are lost, almost. Maybe in some Himalayas, some gufa mein kisi ko karta ho to malum nahi, but it is almost lost. Now, yoga ke baare mein hum kitni baat karenge, jab tak hum usko karenge nahi ye, kuch hone wala nahi. Because it's an experiential science. Charcha ke baad vishay hi nahi hai ye, karne ka vishay hai. Sahi se seekh, behtareen tarike se, sare लेयर्स योग में हम लोग जब एनालिस करते हैं, केस टेकिंग लेते हैं, डॉक्टर्स अपने एंगल से लेते हैं, होम्योपैथी का एक अच्छा तरीका है, एलोपैथी जो डॉक्टर है वो अपने तरीके से लेते हैं, पर हम लोग योग अगर एक पेशेंट को देखते हैं तो कैसे देखते हैं, उनको उन 5 लेयर्स में देखते हैं. अन्नमय कोष, मनोमय कोष, विज्ञानमय कोष, प्राणमय कोष और आनंदमय कोष. इन लेयर्स में इनकी क्या पोजिशन है, इनका जो अदर सॉन्ग इसमें क्या है, इस एंगल से हम देखते हैं और फिर उसी तरह से उसको ट्रीट करते हैं. बहुत सारी डिजीज क्या है, साइकोसोमेटिक इन नेचर, दिमाग से चलती हैं, शरीर पे प्रकट होती हैं, इलाज शरीर पे होता है. योग में औषधि का स्थान है, स्थान है ये मैं आपको आज बता देता हूं, बहुत ही लिमिटेड, ओनली इन इमरजेंसी. आग लगती है तभी, बॉडी की लिमिट खत्म हो गई है अभी. ज्यादातर हमारे पास कौन आता है, जब सब जगह से रिजेक्शन हो जाता है ऑलमोस्ट, फिर योग में कोई रास्ता देखते हैं. उसमें भी योग में हम जो मास टीचिंग करते हैं, योग जो है मास टीचिंग का सब्जेक्ट नहीं है. जैसे टेलीकास्ट होता है, अभी हम लोग इतने लोगों से बात कर रहे हैं, ओवरव्यू के लिए ठीक है, जनरल क्या है समझने के लिए ठीक है, कहीं भटक नहीं जाए उसके लिए ठीक है. लेकिन ऑलवेज योग प्रैक्टिस एंड टीचिंग हैज टू बी डन इन स्मॉल ग्रुप, immediately followed by 1-to-1 sessions. Then only it will affect. It has to be tailor-made. Everybody is unique. It has to be tailor-made. So, we are following this. So, there are 84 postures, out of which 56 are cultural. These cultural postures can maintain your health and also can cure some diseases, many diseases. By simply raising the immunity system, lot of diseases can be healed or even prevented. So as Dr. Amrita has said, prevention is better than cure. I would like to further add on that. Prevention is the only cure. When you are healthy, when you are young, learn the art, practice in your daily life. After this asanas, again there are pranayama, 4 stages pranayama. Pranayama is something to do about our, what we understand by pranayama? Something to do with the breath. But why this something to do with the breath? Why one of the pillar is Ashtanga Yoga is the pranayama? Can anybody can answer why? Because naturally, from the birth till we die, we are breathing normally without any effort. Running, sleeping, eating, whatever. So what is the need of this breathing technique to be introduced as a major pillar of Ashtanga Yoga? Anybody? Reduce the cycle.
fish cycle, what will happen? Lifespan. One of the answer is this. Small child breathe how? Belly breathing. Yes, the belly breathing. Okay? So because of the stress and other things in life, yes. We forget to breathe. See, normally we are shallow breathers. As we gather stress, we are shallow breathers. Shallow breather means breathing more from the upper lungs. Clavicular, intercostal and abdominal. Now, we'll do individual, sir. What? थोड़ा सा कौन है मारा को नहीं ना नहीं मैडम इसमें प्राइस बेटर मैम अभी आया ठीक है भैया अभी ठीक है अभी ठीक है थोड़ा पीछा दो सब लोग रेडी गाइस ये सब लोग यहाँ पे थैंक यू नंदिनी सब लोग यहाँ पे देखो सर समोर सर समोर सर कामली सर बाद में डाइट आता है बाद में टैबलेट आती है और इंसुलिन एंड में आता है जब हम ये तीनों चीजों का
इस्तेमाल गलत तरीके से करते हैं तो हमें बचाने वाला एक फायर ब्रिगेड बच जाता है, उसका नाम है इंसुलिन। लेकिन लास्ट में यूज करना चाहिए, लोग जंक फूड खा के पहले यूज करते हैं। और योगाचार्य जी आप ये स्लाइड ध्यान से रखेंगे कि यहाँ 30 मिनट व्यायाम करने से कितनी कैलोरी जलती है उसका कुछ मापदंड निकाला गया है, और उसमें सूर्य नमस्कार इज ऑन द टॉप, लास्ट में सूर्य नमस्कार। फिर हमने सुबह से सुना टेंशन टेंशन टेंशन, उसका साइंस क्या है? तो टेंशन का साइंस ये है कि जब हम गलत फील करते हैं, सोचते हैं या करते हैं, वो टाइम पे हमारे शरीर की दो हार्मोन एड्रेनालिन और कॉर्टिसोल नाम की हार्मोन का लेवल बढ़ जाता है, और एनकेफेलिन और एंडोर्फिन नाम की जो अच्छी हार्मोन है उसका लेवल घट जाता है। पुराने जमाने में आदमी को एक ही टेंशन था कि उसको खाना नहीं मिलता है या कोई उसको खाने को जा रहा, बस दो ही टेंशन थी, उसके बाद कोई टेंशन ही नहीं था। आज के जमाने में हर मोड पे टेंशन है। ये लेक्चर टाइम पे पूरा हो गया, टेंशन अभी चालू हो गया है, कंटिन्यूस ये जा रहे कितने बजे पूरा होगा, मजा आएगा कि नहीं, मैंने सोचा है वैसा वो बोलेगा कि नहीं, हर पॉइंट पे टेंशन है। और ये टेंशन के टाइम पे इंसुलिन की इफेक्ट या उसका असर कम दिखा रहा है कि जब टेंशन वाली हार्मोन बढ़ती है तो शुगर बढ़ जाती है, चर्बी बढ़ जाती है, और हमारी जो भावना है उसका कितना नेगेटिव परिणाम आता है उसका स्कोर है। जब हम गिल्ट फील करते हैं तो 30 पॉइंट, गुस्से में 150, जब हम मना करते हैं 150, बार्गेन में 250, एंग्जायटी डिप्रेशन उसका स्कोर है। हमें लगता है कि पॉसिबल है, इजी है, एक्यूरेट है, कन्वीनियंट एंड इकोनॉमिकल, तो ये लेवल बढ़ जाते हैं। ये सब साइंटिफिकली प्रूफ कि वी आर व्हाट वी ईट एंड व्हाट वी फीड, माँ जो खाएगी वही बच्चे को, और हमारे खाने में कार्बोहाइड्रेट और चर्बी का प्रमाण बढ़ रहा है, प्रोटीन और फाइबर घट रहे हैं, और हमारा शरीर चार चीजों का बना है, सीमेंट कॉन्क्रीट स्टील एंड प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो जंक फूड प्लास्टर ऑफ पेरिस है, दालें मिल्क प्रोडक्ट वो प्रोटीन के बराबर है, और फाइबर्स ये सब कम हो रहे हैं और जंक फूड बढ़ रहा है तो उतनी जल्दी बिगड़ता है। सबसे इम्पोर्टेंट चीज, सबका इंडिविजुअल चेकअप होगा लेकिन फैमिली खाना तो साथ में खाएगा, तो फैमिली का खाना सुधरना ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज है। उसके लिए फैमिली होना चाहिए नंबर वन, फिर फैमिली किचन होना चाहिए, फिर वो किचन में खाना बनना चाहिए और वो खाना खाना चाहिए, नहीं तो आजकल बाहर से खाना आता है और किचन में गर्म। ये लेटेस्ट रिकमेंडेशन है प्लेट बेस्ड, पहले पिरामिड की बात करते हैं, तो हम हमारे खाने को चार हिस्सों में डिवाइड कर देंगे। एक हिस्सा रहेगा सीरियल, हेलो 89 में मेरा एक कार एक्सीडेंट हुआ था, मेरे दोनों हाथ टूट गए और दोनों हाथ में फ्रैक्चर आया था, तो लीवर टेयर की वजह से 3 महीने ऑपरेशन नहीं हो सका। 3 महीने के बाद में जब ऑपरेशन हुआ तो हमारे ऑर्थोपेडिक सर्जन ने कहा कि भाई आप 1.5 से 2 किलो से ज़्यादा वजन नहीं बना सकते। वो टाइम में मेरा खुद का प्राइवेट एक्सरसाइज, मैं ये चीज़ मान नहीं सका, जो सुबह होल वाली बात कही ना, तो मेरा होल नहीं माना कि ये नहीं हो सकता। 2-3 साल तक आयंगर योगा पद्धति से कुछ धीरे धीरे करके किया, तो एक दिन हमारे टीचर ने दोनों हाथ पे फुट पट्टी बांध दी कपड़े से, तो बोला कि दीपक आज के लिए टेस्ट है, आज डरना नहीं, और दोनों हाथ पे खड़ा कर दिया 1989 टिल टुडे, दिस सीक्वेंस इज गोइंग ऑन। यानी योगा एक दो दिन करने की आइटम नहीं है, ये हमेशा का एक प्रोसीजर है। तो यहाँ आज का हम ये सेशन पूरा करते हैं।
किसी को भी आज के विषय के बारे में, उस चीज के बारे में कोई भी एक दो प्रश्न है तो प्रश्न लेंगे, अगर प्रश्न नहीं है तो फिर हम पूरा करेंगे। धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच। बहुत अलग पर्सपेक्टिव था डायबिटीज के टूवर्ड्स, एक बहुत ही अलग तरीके से हम लोग ने डायबिटीज देखी। इवन एक्चुअली हम लोग डायबिटीज के वर्ड छोड़ के वी वर ओनली एंड ओनली टॉकिंग अबाउट लाइफस्टाइल एंड लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन बिकॉज दैट इज द की फॉर सक्सेस। सो आई थिंक वी हैव वन क्वेश्चन, बट बिफोर दैट आई वुड लाइक डॉक्टर मेघना, इफ यू कैन। ओके, आई वुड लाइक अनुषा टू प्लीज कम बिकॉज वी हैव सम, बिकॉज आई थिंक वी ऑल आर फीलिंग एंड जॉइन दिस सेशन। सर लेट हर टेक। I'd like to call on stage Rekha Chaudhary ji, she is the Global Wellness Ambassador for India. I'd like to call on stage Shibani and Rajiv, please come. Shibani is an amazing singer and one of the finest people I've ever met. And lastly, I'd like to call on stage Vinod Kambli, unke bare mein jitni boli jaye utni kam hai. Please, can we have a lot of applause? Dr. Meghna Shah to say a few words. Hello everyone, and I'd like to spread through this event here. There's also a camp running up on the 10th floor, the 1st of July. And the main purpose of creating this organization is to create one of the best platforms that provides homeopathic treatment to patients, to create awareness about homeopathy, its scope, to create along with the homeopathy, supported by systems, allied systems that complement the homeopathic system of medicine, which is good eating habits, diet, meditation, yoga, counseling. So we have tried to integrate various modalities with homeopathy as the mainstream of medication and the other modality here. So the clinic becomes a mining place where we are generating good content, and that content can be used to train undergraduate and postgraduate students who come to this academy. So this 7th floor is the place where the training happens. So we have students coming from the country, we have doctors coming from across the world to train themselves as better homeopaths, and the whole academy is supported by a very, very good line of teachers, which is headed by Dr. Sankaran, who's not here today. So Dr. Sankaran is one of the he's a school international teacher, and with him we have several other very, very good homeopaths like Dr. Jayesh, who's integrating various meditative methods. We have Dr. Sujit Chatterjee, who's working a lot on pathological and cancer cases. We have Dr. Sarkar, who comes from Calcutta every 2 months to see mainly cancer cases. So with this team we have another line of consultants and an in-house line of consultants that is being trained directly by these senior doctors, who eventually should take over the clinic and the training part of the doctors. So this is, and also most importantly, we have our directors here who have constantly supported us, and they've created a non-for-profit organization which is purely with the intention of providing good service to patients and a training which is par excellence to our students. So this is in short. I'll ask. I'm extremely happy to be here today. I'm thankful to Anusha for introducing me to this wonderful place. It's a miracle. यहाँ आने से सिर्फ मुझे ही benefit नहीं हुआ, मेरे पूरे परिवार को, मेरे जितने भी friends हैं, neighbors, जितने लोगों को मैं जानती हूँ, उन सभी को बहुत फायदा हुआ है. और इतना inspire किया doctors ने यहाँ, तो मुझे लगता है आज हमारे प्लैनेट में ऐसे लोगों की ज़रूरत है जो हीलर्स हैं, पीस मेकर्स हैं और इतना अच्छा लाइफस्टाइल हमें सिखाते हैं. तो
इट्स नेवर टू लेट टू लर्न. मुझे ऐसा लगता है मुझे भी होम्योपैथ बनना चाहिए. मैं भी यहाँ स्टूडेंट बनना चाहती हूँ और सीखना चाहती हूँ. आई एम सो फॉर्चुनेट टू मीट ग्रेट डॉक्टर लाइक डॉक्टर शंकरन एंड ऑल अदर डॉक्टर्स. तो मेरी यही इच्छा है कि मैं उन्हें असिस्ट करूँ और मैं भी कुछ करूँ इस प्लैनेट के लिए और होम्योपैथी सीखूँ. आई वुड लाइक टू विश ऑल ऑफ यू गुड हेल्थ एंड लॉट ऑफ हैप्पीनेस. थैंक यू सो मच फैमिली एंड फॉर द ग्रेटेस्ट डिफरेंस इट हैज मेड टू आवर लाइव्स. आई एम सो थैंकफुल टू अदर सॉन्ग. आई लाइक टू इंट्रोड्यूस टू यू ग्लोबल वेलनेस एम्बेसडर रेखा चौधरी जी. थैंक यू सर एंड गुड मॉर्निंग टू एवरीवन. मैं यहाँ पे आके मिस डॉक्टर मेघना को मैं अभी रिसेंटली मेरा पहचान हुआ है. वी सेलिब्रेटेड रिसेंटली ग्लोबल वेलनेस डे एंड वी देयर वी वर टॉकिंग अबाउट द हेल्थ एंड वेलनेस लाइफ स्टाइल एंड आई मेट अ ग्रेट पर्सनैलिटी एंड शी इज रियली लाइक यू नो पॉजिटिव ओरा शी हैज. सो थैंक्स टू द ऑर्गेनाइजेशन. यू हैव सच अ गुड ग्रेट पीपल वर्किंग विद दिस ऑर्गेनाइजेशन. एंड मैं बिलीव करती हूँ कि ओरा जिसका अच्छा हो मीन्स जो खुद पॉजिटिव हो तो दूसरों को पॉजिटिव बना सकता है. जो खुद हैप्पी हो तो दूसरों को हैप्पीनेस बांट सकता है. दैट इज़ माई फिलोसॉफी एंड आई वर्क फॉर दैट ओनली. आई क्रिएट अवेयरनेस फॉर द हेल्दी लाइफ स्टाइल एंड दिस इज द अल्टरनेटिव थेरेपी विच वी कंसिडर इन दी वेलनेस लाइफ स्टाइल. आयुर्वेदा एंड होम्योपैथी इज द अल्टरनेटिव थेरेपी विच इज द बेस्ट थेरेपी फॉर द लिविंग दी वेल एंड ऑल द बेस्ट फॉर द ऑर्गेनाइजेशन. फर्स्ट ऑफ ऑल आई लाइक टू टेल यू दैट पीपल प्रेजेंट हियर that I am a diabetic and my sugar is always because after retirement we have lot of health issues. I was admitted at least 4 or 5 times and had 2 major heart attacks because you know the lifestyle changes when you retire, your life becomes busy and then you know when you're playing you don't realize what you eat. When do you sleep? You have to travel so many times. So it becomes very, very difficult for us. But after retirement, life becomes very tough. So my diabetes was there. But now I got some source here. She wants to be a student. I said, I'm going to be a patient. At least I'll be healed. No, it's awareness. Very important. Like the doctors have told me, how to do अवेयरनेस होती है क्या खाना चाहिए क्या नहीं. तो बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है मेरे को. मुझे जैसे मैं कोई दवाइयाँ मिस कर दूँ मुझे पता चलता है मेरी बॉडी अगर क्रेव करती है शुगर के लिए. लेकिन डॉक्टर किसी ने एक डॉक्टर ने कहा था मुझे कि रात को अगर आपको क्रेविंग हुई तो थोड़ी थोड़ी स्वीट्स खा लेना. लेकिन मैं वो ज़्यादा कर देता हूँ क्योंकि डबल 100 बनाता हूँ इतने डबल खाता हूँ. लेकिन बट आई एम टेलिंग यू आई लाइक टू कॉन्ग्रेचुलेट द ऑर्गेनाइजेशन एंड ऑल आई कैन से इट्स गुड हेल्थ. यू नो फॉलो व्हाटएवर द रूल्स इट वाज गिवन हियर एंड शोन टू यू ऑल. लीव अ हेल्दी लाइफ इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. डोंट मेक इट टू शॉर्ट. तो उसके लिए मैं एक शिवानी को थोड़ा टेंशन देता हूँ. मैं भी गाऊंगा भाई. कल खेल में हम हो न हो गर्दिश में तारे रहेंगे सदा. भूलोगे तुम भूलेंगे वो पर हम तुम्हारे रहेंगे सदा. रहेंगे अपने निशान इसके सिवा जाना कहाँ. जीना यहाँ मरना यहाँ इसके सिवा जाना कहाँ. थैंक यू. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू वेरी मच. एंड एस दे सेड रियल नोबल वे टू स्पेंड अ संडे मॉर्निंग इट्स फॉर आवर ओन सेल्फ. And my special thanks to all the guests who also spend the Sunday morning and you know to share it with us, share the morning with us. Thank you very much. Please keep giving us support like this and strength. And I also share the same feeling like you. Every time I come here, I also want to be a student and learn more. That's how wonderful the field of homeopathy is.
So thank you very much and have a very healthy year ahead. मैंने अपने मामा क्रिकेटर है मैं आप तो बहन है मैं सालों से है जब से तू पहला मैं तो Can you please have Dr. Dhanalal on the stage, sir, please? Sir, join. I give you a word. I'm sure. Can we have some people be in the middle? Listen. Thank you. कौन सा रूम खाली है सर बताइए ना आज कैसा लगा आपको अदर सॉन्ग का सिनेमा नहीं नहीं बहुत बहुत बढ़िया बहुत मज़ा आया और इनफैक्ट जनरल नॉलेज बढ़ गया और इससे अवेयरनेस ये सब जो बीमारियां होती है हमें और स्पेशली डायबिटीज़ सर मैंने कहा कि मैं भी खुद एक डायबिटीज़ हूँ लेकिन ये जो जिस तरह का आज प्रोजेक्शन बताया गया क्या क्या करना चाहिए क्या अवॉइड करना चाहिए तो इससे बहुत बहुत कुछ लोगों को भी लेकिन लोगों तक पहुंचना चाहिए लोगों को लोग बहुत इजी ले लेते हैं यार मुझे डायबिटीज़ हुए कुछ नहीं होगा मैं मरूंगा नहीं मेरे को तो ये जस्ट जिस तरह से आज बताया गया और मेरे हिसाब से अवेयरनेस हर हर एक घर में होना चाहिए या तो फिर बहुत फिर लेट हो जाएगा तो मैं इतना ही कहूँगा मेरे को बताया मुझे पता है क्या करना है मुझे डायबिटीज़ होने के बावजूद इतना जैसे मैंने कहा कि हार्ट अटैक भी आया था तो मैं अभी और वो प्रिकॉशन लेता हूँ क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा जिस तरह के कहा अभी कहा जाए डॉक्टर साहब ने कहा कि बाहर का जहाँ कम खाओ लेकिन कभी कभी जाते हैं बाहर खाने मज़ा आता है वन डे चीट यू कैन डू इट लेकिन मेरा इतना इतना ही मोटो है कि जब तक मैं कहूँगा कि जाने तो जहाँ है मैं इतना कहूँगा एंड आई एम वेरी हैप्पी टू बी अ पार्ट इन आई वॉन्ट माई डायबिटीज़ मेरा डायबिटीज़ पूरा क्योर होने के लिए मुझे पता नहीं कि पूरा क्योर होता है या कि कंट्रोल कर सकते हैं लेकिन मेरे सेंटर में महीना जी से ज़रूर आऊँगा कैसा लग रहा है आपको महीना नो वी आर हैप्पी दैट वी हैव सो मच सपोर्ट कमिंग फ्रॉम द वर्ल्ड एंड दैट्स व्हाट होम्योपैथी नीड्स वी नीड मोर अवेयरनेस वी वॉन्ट पीपल टू नो वॉट स्कोप इट हैज़ टू वॉट एक्सटेंट इट कैन हेल्प यू सो दैट्स द होल आइडिया एक ऐसा होम्योपैथी सेंटर अकेडमी जिसका नाम है मदर होम नाम में एक क्लिनिक्स है तो इसका लॉन्च है तो इसके बारे में क्या अदरसों में बैठे का 5 साल हो गया और आज आपको कैसा लग रहा है कि आज बहुत बहुत बधाई देना चाहूँगी द अदर सॉन्ग क्लीनिंग को इसे कहा जाता है टेम्पल ऑफ हीलिंग तो ये एक इंसान को पूरी तरह से स्वस्थ बनाने में इतनी मदद करते हैं कि हीलिंग माइंड बॉडी सोल और स्पिरिचुअल बेनिफिट्स भी बहुत होते हैं तो एक कंप्लीट लाइफस्टाइल एक नई मिल जाती है और बहुत ही सुंदर जीवन हम अनुभव करते हैं यहाँ के सभी डॉक्टर्स से मिलके उनके जो पॉजिटिव वाइब्रेशंस हैं उनसे हम सभी को अहील होने में अपनी कितनी भी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में मदद मिलती है तो डॉक्टर मेघना से मैं कहना चाहूँगी
कि वो हमें बताए कि किस तरीके से क्या टेक्निक है जो अपने पेशेंट्स को इतना कंपैशन और कंसर्न के साथ ये हील करते हैं. मुझे भी बहुत अच्छा एक्सपीरियंस हुआ है यहाँ आकर. मैं 2 साल से जानती हूँ यहाँ के डॉक्टर्स को और डॉक्टर शंकर से मिल चुकी हूँ. मेघना जी, आपको कैसे लग रहा है ग्रेसी जी साथ? ग्रेसी एज अ पर्सन शी इज अ वेरी वेरी वॉर्म. शी मोर देन वॉर्म, आई थिंक शी हैज सच अ पॉजिटिव एनर्जी विद इन हर विच एंड अ सर्टन ट्रस्ट दैट व्हेन शी कम्स हियर शी कम्स विद द ट्रस्ट दैट नो शी विल बी बेटर. तो फॉर होम्योपैथी स्पेशली व्हेन पेशेंट्स कम दे शुड हैव द ट्रस्ट इन द सिस्टम एंड इन द डॉक्टर्स कि हम यहाँ पे आए हैं तो फॉर श्योर हमारा तकलीफ ठीक होगा. सो दैट्स वेरी इम्पोर्टेंट. शी इज़ सो लवली एंड शी कम्स हियर, यू नो शी इज़ मोर लाइक फैमिली नाउ. इनफैक्ट हमारे 5 साल हो रहे तो वी इन्वाइटेड हर. शी इज़ वन ऑफ आर वेरी वेरी स्पेशल गेस्ट क्योंकि वो हम इन हाउस कर रहे हैं फॉर वेरी फ्यू सिलेक्टेड पीपल. सो शी इज़ लाइक पार्ट ऑफ द अदर सम फैमिली. बहुत ही स्पेशल है क्योंकि मुझे भी हमेशा से डॉक्टर का नाम सुनते ही डर लगता था पहले से. और कभी भी मैंने एलोपैथी मेडिसिन नहीं ली. बहुत अगर इमरजेंसी हो तो कभी 1-2 बार शायद ली होगी, मुझे याद नहीं है. लेकिन ये लेने के बाद ऐसा लगता ही नहीं कि कोई मेडिसिन ले रहे हैं. कितनी भी प्रॉब्लम हो, ट्रीट करने का सिर्फ तरीका है कि मीठी गोलियाँ. किसको नहीं पसंद होती स्वीट पिल्स? और उससे पेशेंट्स को कितने सारे बेनिफिट मिल सकते हैं. ये एक मिरेकल जैसा लगता है कि होम्योपैथी क्या कर सकती है. क्योंकि मुझे भी बहुत कुछ एक नया सीखने को मिला है कि जहाँ पे एलोपैथी ख़त्म होती है वहाँ से होम्योपैथी शुरू होती है. इतनी पावरफुल मेडिसिन है ये. तो आज मुझे लगता है हमारे फ्यूचर के लिए ये सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल सिस्टम है होम्योपैथी और होलिस्टिक हीलिंग. आपका बहुत स्वागत है हमारे इस कन्वर्सेशन में. आप एक ऐसे एकेडमी में है जिसका नाम ही है द सॉन्ग. आप खुद एक सिंगर हैं तो आप क्या कहेंगे? एक सिंगर आई है द अदर सॉन्ग से तारुफ कराने अपना. So I had a lovely time here. It was a beautiful Sunday. Health और lifestyle modification के बारे में आज बहुत जानकारी मिली. Diabetes को कैसे prevent कर सकते हैं, कैसे detect कर सकते हैं, बहुत कुछ जानने को मिला. And I'm discovering this place and definitely this is going to be a regular haunt for me. Not just because I want to be I'll be a patient or something, but I want to learn more and be more aware of myself and how to, you know, prevent myself from diseases. So I think as they say, prevention is better than cure. That's what we should all advocate. So initiative ko aap kis tarah dekhte hain, jaise ki the other song ya on tour ko koi bhi other patient ya kisi ko mujhe aata hai to kafi challenging hota hai uske liye. Lekin other song jaise hum kehte hain academy mein aati ho to kitna aap difference dekhti hai? I really believe a lot in alternative therapy. Mujhe bahut believe hai because I feel that there is something very ancient, deep rooted and very convincing and very I would say substantial about this form of therapy and healing. And मैंने बहुत सारे examples देखे हैं अपने बहुत करीबी दोस्तों के, अनुषा वगैरह, इनकी families यहाँ पे heal हुई हैं और बहुत ही they been healed from the root. And I believe their technique is very very unique. Technique बहुत unique और बहुत natural है. And it's combination of scientific and natural, and so that's what I think. I would love to definitely try this and come here whenever I have any ailments and problems, or just come here to make myself aware and educate myself about good health. And yeah. Music का कितना आप योगदान देती हैं आप health के मामले? Oh, music is 100% there for me. I begin my day with music. When I do yoga, so उस type का जो music है, it helps me to do yoga. Music is very very healing. It's very therapeutic. It आप अगर low spirits में हैं, it takes you higher. If you are feeling very very low on energy, it make you energized.
मैंने अपने कॉन्सर्ट में ये आंखों देखा हाल है कि लोग बिल्कुल चुपचाप खड़े हुए हैं वहाँ पे, शर्मा रहे हैं, कुछ नहीं बोल रहे. जब मैंने गाना गाना शुरू किया तो एकदम से चार्ज अप हो जाते हैं. सो म्यूजिक हैज अ इंस्टेंट इफेक्ट एंड अ वेरी वेरी नाइस वन. I think what you're saying is right, that music is very very healing. In fact what we are doing is we are proving homeopathy mein hum jo medicine ko prove karte hain pehle on healthy people to hum log abhi ragas ko prove kar rahe hain. to ek group ko select karenge fir usko har ek raag play karke unko unme kya changes aa rahe hain wo hum raag use karenge for patients. That's wonderful. I'm so glad that music को integrate किया जा रहा है एक ऐसी medical institution में. That's fantastic. अब जब music की बात हो रही है तो हम आपसे दो शब्द अगर एक गाना सुने. Sure. So आप कौन सा गाना सुना चाहेंगे? ठीक है, I'll sing. हो गई है मोहब्बत तुमसे, आई पलकों में ख्वाब बन के रह गए सर आंखों पर, बड़े हैं एहसान तुम पे दिल में की आज हो बसर. हो मिल गई है अमानत तुमसे, हो गई है मोहब्बत दी अदर सॉन्ग से. अच्छा, फर्स्ट ऑफ ऑल कॉन्ग्रेचुलेशन टू द अदर सॉन्ग ऑर्गेनाइजेशन. ये ऑर्गेनाइजेशन ने जो नाम रखा है वो कुछ अलग ही है, हटके है. इसका मतलब यही है कि ये लोग जो काम कर रहे हैं, कस्टमाइज जो सर्विस दे रहे हैं, क्योंकि हर एक की बॉडी डिमांड करती है उनके बॉडी स्ट्रक्चर के हिसाब से मेडिसिन की. और ये जो अदर सॉन्ग जो ऑफर कर रहा है कस्टमाइज जो मेडिसिन का उनका जो मेथड है, मीन्स जो होम्योपैथी जो है, हर एक की बॉडी की स्टडी प्रॉपरली करनी होती है और उसके हिसाब से ही मेडिसिन देना चाहिए जो ये लोग कर रहे हैं. सो आई रियली कॉन्ग्रेचुलेट टू द ऑर्गेनाइजेशन. It's really great work they are doing, and I have understood coming here. I have understood this organization is also offering the lot of means, doing the lot of charity work, and it's a great work these guys are doing. So it's a wonderful setup for the charity work. Normally, you will see the people who offer the charity work is hygiene is the very biggest challenge, because they say like, you know, most of the patient we have to treat free of cost. But here I saw the very beautiful setup, beautiful complete, you know, structure, as well as the very hygiene and clean place, which really I'm feeling very proud to be here today and knowing more about the organization. It's a great. आपके पास international world patent है ना, तो बताएंगे आप अपने patents के बारे में भी कि what you actually patent में भी तो सारी investment. Yeah. So as I work in the wellness and spa industry. And spa industry, I have designed few therapies which is my own creation, and I have taken patents on that. So that patents has been like, you know, in the spa industry, I am the first one has taken patents, and it's completely related with the technically associated with the spa treatments. So it's a quite popular which we are offering in the spa centers. I have spa in Juhu, and they are also giving this rope massage therapy, which is unique therapy. Everybody likes that. And then I got idea from my, like, you know, from childhood when I used to walk on my father's body, and my father used to always, you know, give me some like, you know, 1 rupees or 2 rupees those days, and they used to say like, you walk certain time, I will give you 50 paisa, I will give 20 paisa, and that's how that thought process was behind the designing these treatments. I have designed many treatments like geothermal therapy and rope massage and foot spa and hand spa, because when I started in the spa industry, that time it was very difficult for people to understand what is the spa. It's 10 years ago. So those days I started working on the part of the body and mind and body and soul. And that's how I started designing the treatment as I was creating, and I started taking patents on that. So just. So how do you see kitna importance rahega advanced therapy jo other song hai, kitna importance rahega logo tak pahunchne ke liye, logo ko connect hone ke liye is academy se, kitna zaruri hai logo ko pahunchne ke liye?
मींस एज अ अदर सॉन्ग इज दे आर ऑफरिंग द एजुकेशन ऑफ कितना प्रोपोगेट करना चाहिए होम्योपैथी से क्या सी आजकल अगर आप देखोगे हर एक को लगता है कि दे हैव टू बी फिट एंड दे हैव टू बी दे शुड नो मोर एंड मोर अबाउट दी लिविंग हेल्दी बट मेनी टाइम इट हैपन्स लाइक यू नो दे डोंट नो हाउ टू लिव देयर ओन लाइफ हेल्दी वे बहुत बार उनको प्रॉब्लम आता है कि कौन से मेडिसिन उन्होंने लेने चाहिए कैसी लाइफस्टाइल उन्होंने जीनी चाहिए दिस ऑल दीज आर चैलेंजेस एवरीबडी फेस एंड अदर सॉन्ग वॉट दे आर डूइंग दे आर क्रिएटिंग द अवेयरनेस एंड दैट इज रियली गुड दे आर क्रिएटिंग द अवेयरनेस टू देयर एजुकेशन पैटर्न दे आर क्रिएटिंग द अवेयरनेस टू टीचिंग द पीपल इज रियली गुड दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि होम्योपैथी इज द अल्टरनेटिव थेरेपी एज लाइक आयुर्वेदा यू कैन सी द अल्टरनेटिव थेरेपी विच हैज़ बीन नोन इन द इंडस्ट्री नॉट ओनली इन इंडिया वर्ल्ड वाइज पीपल आर नोइंग अबाउट दैट आजकल आप देखोगे कि बहुत सारे लोग आयुर्वेदा की बातें करने लगे हैं पर आयुर्वेदा मेडिसिन एक्सेप्ट करने लगे हैं सो सेम विद द होम्योपैथी होम्योपैथी इज ऑल्सो इक्वलेंट टू आयुर्वेदा इन मेनी कंट्री दे आर ऑफरिंग द गुड लाइफ स्टाइल थ्रू दी होम्योपैथी सो आई एम श्योर दैट इज यू नो दिस ऑर्गेनाइजेशन इज ऑल्सो स्प्रेडिंग दैट वर्ड एंड दे हैव टू रीच मैक्सिमम पीपल एंड यू नो स्प्रेड दिस अवेयरनेस अबाउट अवेयरनेस आपको कैसे लग रहा है सो एज शी सेड इट्स वेरी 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 इंपॉर्टेंट के नाउ डिज पीपल शुड गेट द आइडिया ऑफ होलिस्टिक अप्रोच सो वॉट शी इज डूइंग वेर शी इज प्रमोटिंग वेलनेस वेर इट इंक्लूड्स जिसमें योगा भी है गुड जो गुड ईटिंग हैबिट्स मेडिटेशन ऑल्टरनेटिव थेरेपी सो ये मैसेज जो है वो पब्लिक इट शुड गो टू पीपल एंड वेर यू पीपल द मीडिया कैन हेल्प इन क्रिएटिंग दैट बिकॉज जो आजकल जो बीमारियां हो रही हैं वी सी वेरी वेरी स्मॉल चिल्ड्रन सफरिंग फ्रॉम प्रॉब्लम्स जो पहले हम काफ़ी एजेड लोगों में देखते थे तो ये सब चीज़ें हो रही है बिकॉज ऑफ लाइफस्टाइल चेंजेस एंड मैनी अदर रीजंस तो इसको सही टाइम पे आपने अगर उसको डिटेक्ट नहीं किया उसको सही अप्रोच से ट्रीट नहीं किया उसको आपने इंटीग्रेशन जो बोलते हैं इंटीग्रेटेड सिस्टम इफ यू डोंट डू दैट देन इट लीड्स टू फर्दर सीरियस प्रॉब्लम्स तो ये जो मैसेज है अबाउट इंटीग्रेटेड सिस्टम्स होम्योपैथी डाइट दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट इट रीचेस टू पीपल अच्छा एक आपके सवाल मैं कर रहा हूँ अर्बन एरियाज में तो ज़्यादा मतलब ये पॉश होगी लेकिन रूरल एरियाज में कैसे कनेक्ट होगा You will be surprised actually, you know, because recently we celebrated the Global Wellness Day and of course she was also there and we have been creating the awareness about the wellness lifestyle, how people should give the importance. Don't take your body for granted and you know, it's you have to be, you know, conscious about what you are eating, how you are living, what you are drinking, many things and of course about the medicine. आजकल आप देखते हो किसी को भी सर दर्द होता है तुरंत शॉर्ट टर्म में वो कोई भी टैबलेट ले लेते हैं और तुरंत वो रिलीफ जाना चाहते हैं सो ये सब अवेयरनेस मैंने खुद ने अभी रूरल एरिया में बहुत अच्छे तरीके से स्प्रेड किया है सो वेलनेस इज नॉट टिल द अर्बन एरियाज इट हैज़ रीच थ्रू आवर ऑर्गेनाइजेशन इट हैज़ रीच इन द Any example? so it's a beautiful example is myself. I am also from the rural area, and and 10 साल पहले मैं बॉम्बे आई हूँ लेकिन आज वर्ल्ड में आज मैं एज अ वेलनेस एम्बेसिडर मैं काम कर रही हूँ सो इट्स अ ग्रेट एग्जाम्पल लाइक यू नो सो मेनी पीपल आर देयर willing to live this healthy life and they want to come out in their life and that's how we are just I'm just reaching I'm now today in the urban and rural both areas I'm working and spreading this awareness okay thank you so much and we will